हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आपको दिखाऊंगी कि हमको ये कैसे यूज़ करना है। ये एक स्टीमर है, 3 in 1 स्टीमर। तो आज हम देखेंगे कि इसे कैसे अप्लाई करना है। ओके, सो लेट्स स्टार्ट। तो ये मेरे स्टीमर में निकला है ये सारा सामान। एक ये है, एक ये बोल है जिसमें हमें वाटर डालना है, और ये है पूरा पैक स्टीमर। ओके, और एक ये है। तो मैं आपको दिखाऊंगी कैसे कैसे अप्लाई करना है। सो लेट्स सी। तो जैसे कि आप ये बोल देख सकते हैं, इसमें एक है हमारा मिनिमम और ये है हमारा मैक्सिमम। तो मैक्सिमम आपको यहाँ तक पानी डालना है, इसके ज़्यादा नहीं डालना है, और मिनिमम यहाँ तक डालना है। इससे कम डालोगे तो ये अप्लाई नहीं होगा। सो हम इसमें पानी डालते हैं। मैंने इसमें पानी डाल के इसको ऑन कर दिया है और इसमें से स्टीम निकल रही है। तो अब हम आपको दिखाएंगे कि इसे अप्लाई कैसे करना है। तो ये स्टीमर है और ये मैंने ऑन कर दिया। इसमें से इतनी सारी स्टीम कर दी है। जो ये बड़ा वाला बॉल है, ये हमारे पूरे फेस को कवर करेगा। इससे हमें ऐसे स्टीम लेनी है। उसके बाद हमारा जो ये वाला है, अगर आपको खांसी जुकाम कोई भी प्रॉब्लम होती है, कोल्ड वगैरह, तो इसको आपको अपनी नोज़ के पास अप्लाई करना है। तो ये हमने इसको लगाया और बहुत ज़्यादा स्टीम है इसमें। ऐसे अप्लाई करना है इसको अपनी नोज़ के पास। और जो ये वाला है, ये वाला आपको अगर आप फेस पैक लगाते हैं या फेशियल करना चाहते हैं तो आप ये वाला अप्लाई करेंगे। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। आपने देख लिया कि इस वाले को कैसे यूज़ करना है, इस वाले को कैसे यूज़ करना है और इसको कैसे यूज़ करना है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है इसे यूज़ करने में, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई हो। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय बाय।